तो हमें हावड़े दूजो काणु पूरो वे मैं पूरो तो अटे कोई नहीं वियो पूरो तो अटे वेलेश कोनी और पूरो नहीं वही तो मने परवा कोनी मु तो अमी प्रो मरू तो 100 पूरा करनिया लार बैठा है जो को कर दे पूरा करारी तो अटे बात छोड़ दो करनो है कौम जो को अपन करनो है पूरो तो अटे करनो ही कोई नहीं वियो तो जागनो वही से के हो जाने करो पूरो पूरो कोई वही थोरे एक ही पूरो नहीं वेयो सोरा ने पन्ना हो तो एक आध लार रही जाई जड़े पोता मोटा भी जाई हमें पूरो कान हुए हो तो धकेर तो कमतर हालियो ही जाई तो पूरा री बात मत जोवो जेड़े तक ऊपर फर्ज है जेड़े तक वे है जेड़े करो बाकी पूरो कोई नहीं वेला मैं एक दिन वटे पाली गयो मंगनदास जी महाराज के दाता गुरु लुगा तभी ठीक होनी जो तक घटाते आने मैं कि मारे काले दादे ढोणी बढ़िया करीड़ा वीप ना उकेलना मैं वीड़ो आलो है जो वीप न हो रो उकले तो अगम दादा कर लेता है तो पास मैं वे टाइम आवन घर जाई जी नहीं जाई जी तो नाना प्रवाह गया पर वावड़ गया तक गढ़ने बटू वे दवाई लेन बस आया होंडे राव ने रोडवेज में नौकरी करे चल उमरा सटला वाला वनो ड्यूटी फालना वे आया ड्यूटी मार जाए जो होंडे राव वे गपेड़ा अरे गुरुजी थे अटे कटे मैं कि मैं तो मंगनदास जी हाथ कियो तो तक कटे मैं कि मैं दो जना बैठा बस में अरे कहते ना तो ठीक है मिलिया गुरुजी एक सत्संग है जो को कोई तो विचार है तो मैं कटे तो है तो गुंदो तो आप तो ड्यूटी में जाओ तो ड्यूटी में जाओ तो यो साहब ने कौन जो को छुट्टी दे दी ना पर हालो तो जने भाई सत्संग है जने भले हालो मंगनदास जी ने मैं कि बाजी जने हमें आप तो पाली जाओ तो थे कहता नहीं वीप ना उकेला वीप ना मारा बाप ही निवड़िया नहीं ना हाथ पिंडी भी उकेलता ने वे तो खेतों में ए निवड़ीस नहीं हटा जगह हम बाजी वीप ना तो वेणा जी भाई मारे तो हम सत्संग रा मौको जो चल उमरा 2-3 वेला क्यों मारे यो साहब है जो सत्संगी है जो वनर 2-3 शंकाओं जो गुरुजी थोने एक तो ना लो मैं आज मौका ही दिया बहुत सुंदर बात बुद्धि वे यो साहब है बड़ी टॉप बात बुझी कि ओ भजन की करवे भगवान रो भजन करना कोई वे तो कोई निस्तारो जीव रो की करवे कोई वे इतनी शंकाओं करी जोरी वनोने हैंग बताया मैं कि आप परेरो भजन करो जेड़े है तो भजन मन शांत हुई हमें नहीं तो दगला जल में कई जल में वही बाकी वास्तविक भजन तो आप रो है जो खुद रे मैं आया वो नहीं बैठे और પછી કે સાહેબ મારે એક સત્સંગ है तो जाओ जने थोड़ा थोड़ा सोटा पड़ता सोरा ने बुलाया स्टाफ वाला ने क्या भाई गाड़ी लेने जाओ जो करना ने बेटे भूगई ना हो हमें रोडवेज मारे 2 जनों रे वास्ते यो साहब गाड़ी साहब डिपो बारे अरे मैं के साहब कोई सिटी को नहीं मिल डेड मिल जाओ नहीं नहीं जाओ भूगई ना हो जो आयो लाइक ड्राइवर जो रोडवेज लेने मोने जल महाराज बस स्टॉप छोड़ गया वटे संगत में हमें वटे वा भजन गाओ वो मैं जो को बंद नहीं हुआ ज्यादा वरे भजन बंद हुए ना हेता थे प्रिया जो को सोटा ही पड़े मैं बंद हुए कि वो वसियो बोले छटला वाला गजब वेगा घरे ढूंढिया पड़ जाई मैं बड़ा घरा ढूंढिया तो आवल वेनी सत्संग तो हूं नहीं तू दोई तो क्यों मरे थारी घरे मोरे घर ही कोई ढूंढिया पड़ी तो कोई हेटे दबी तो दबना जगह दबी हमें वो मौका मिलियो जो को क्यों गमाओ आइस भूल है आप आएगा सत्संग में या कोई बात में तो बटारो काम करो करतो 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 अटीरो ज्यादा करो जो कि हैबिट है जो कि अटीली थोड़ी धीरे धीरे हैबिट पड़ जाए जो काम बढ़ जाए अन्य के जागनो जागे नी परदेशी हंसा पावना पहली होश कर के अतरो कतरो देश है कतरा ग्रह हटे एक नहीं रोला एक दिन वो प्राण रुकने रे बाद में न परिवार रहला न धन रहला न गांव रहला न जागीरदारी पड़ो रहला न पुरोहित रहला न अटारी कोई संपत्ति रहला जीव एकलो रहला न कोई हाथ नहीं देला न संसार एड़ो एक नौ बात रे वास्ते आज लोन दरिया की हो गया कतनी मोन दोगे दर्जी के कतनी माती मोर कौम है हमें बाप बेटी लड़ी जे मैं क्या आसोरे 8-10 वर्ष कमायो घर में जेड़े तो आ मारो घर करने दौड़ी सा हमें ये कतनी रे वास्ते हालांकि ये नौर बाप बेटी रो मनोरंजन तो सा कि मोर तो कम तरी कमान कम कतनी माते थने की कर दे दो आ क्या गटारी कतनी वे सोकी है दरिया ने मैं आज दिन तो तू घर घर करने तू दौड़ी हटी ने आज थारे कतनी रे अधिकार नहीं तो हमें आ कतनी तू बटे क्यों ली जावे तू अटे घर जोणियो जेड़ो जेड़ो वोर वो करे भाई हाउ के उने ए खुद नहीं आई गयो वीननी मारा घर नाश कर दियो
ठोकी थारो घर कटू आयो आई ज्यूं तू आई गाड़ी धणियोणी भी हो हैं मारा घर रो नाश कर दियो ने थारो घर आयो कटू आ तो 4 के 15 वर फंसी आई ने तू 15 वर धक्के आई तू आई ने आई ने तो घर थारो है न अन्नो है हावड़ हावड़ राजी बाजी रो तो ने अटू जानो जरूर है तो ये परदेश है थारा मारा रे में जीप जकड़ी जागे नी परदेसी हंसा पवन आळस परो उडाव माला फेरे नी हरीरा नवरी जिन सुमुक्ति सांझ पड़ी दिन आत्यो ने सूतो खूंटी कौन अज्ञान रूपी अंधकार वे